छोटी सी हरी मिर्च के प्लांट में आप कितनी सारी मिर्च देख पा रहे हैं, ये कैसे पॉसिबल हुआ है ये मैं आपको बताती हूँ। तो पहले मैंने छोटा सा प्लांट खरीदा था और इसको मैंने बैगन के प्लांट के साथ लगाया था, तो ये इतने अच्छे से पनप नहीं पा रहा था। फिर मैंने इसको अलग पॉट दिया और उसके बाद इसकी जो केयर की उसका रिजल्ट तो आपने देख ही लिया है। तो मैंने क्या किया था, मैं इसमें महीने में एक बार 2 मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट डाल देती हूँ और उसके बाद इसमें 1 चम्मच नीम खली और सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र, ये 3 चीज़ें देती हूँ। फुल सनलाइट में मैंने प्लांट को रखा है। पानी जो होता है ना तो वो ओवर करना है और ना ही इसको कम पानी देना है। ऐसा पानी देना है कि मिट्टी हल्की फुल्की सी हमेशा मॉइस्चर मेंटेन रहे, लेकिन मिट्टी कभी सौगी नहीं होनी चाहिए। सौगी मिट्टी होगी तो जो फूल हमारे खिलते हैं वो झड़ जाएंगे। प्लांट में